नमस्कार दोस्तों, स्वीट एंड स्पाइसी किचन में बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और बहुत ही लाजवाब चिकन के पुलाव बनाना बताऊंगी। अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, जितना हो सके आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स, इसमें जितनी भी सामग्री मैं इस्तेमाल की हूँ उन सभी सामग्री को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के डाल दी हूँ। आप देखना चाहें तो वहाँ से भी इसकी टोटल सामग्री देख सकते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं चिकन के पुलाव। तो सबसे पहले मैं आपको खड़े मसाले बता देती हूँ जो भी इसमें मैं डाली हूँ। तो यहाँ पर मैं 4 छोटी इलायची, 2 बड़ी इलायची, आधा चम्मच कबाब चीनी है, आधा चम्मच रतन जोत है या कश्मीरी मसाला है, इससे कलर आता है, 1 चक्र फूल है, आधा चम्मच जावित्री है, 8 से 10 दाने लौंग के हैं, 2 टुकड़े दालचीनी के हैं, आधा चम्मच सफेद मिर्च है। अगर आपके पास सफेद मिर्च नहीं है तो आप इसकी जगह काली मिर्च भी ले सकते हैं। 1 चम्मच शाही जीरा है। अगर इन मसालों में से कुछ मसाले आपके पास ना हो तो आपके पास जो भी मसाले हैं उसी मसाले को डालकर बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैं 10 से 15 सूखी हुई लाल मिर्च ली हूँ। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। 3 तेज पत्ता है। अब चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो गैस ऑन करके गैस पर पतीला रखेंगे। मैं यहाँ पर चिकन पुलाव पतीले में बना रही हूँ। आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं या फिर किसी और बर्तन में भी बना सकते हैं। तो पतीला गर्म होने पर इसमें हम 4 बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल की जगह आप दूसरे तेल भी ले सकते हैं और इसे हम अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तो तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे, साथ में तेज पत्ता, लाल मिर्च और सभी खड़े मसाले डाल देंगे और इनको हम तेल में थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें हम स्लाइस में कटी हुई प्याज डालेंगे। तो यहाँ पर मैं 500 ग्राम प्याज ली हूँ। अब इस प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर सभी मसालों के साथ 4 से 5 मिनट तक भूनेंगे, जब तक कि यह सुनहरे ब्राउन कलर के नहीं हो जाते हैं। तो 4 से 5 मिनट इसे भूनते हुए हो चुका है और प्याज हमारी सुनहरी ब्राउन हो चुकी है। अब इसमें हम चिकन डालेंगे। तो यहाँ पर मैं 700 ग्राम विद बोन चिकन ली हूँ। तो सभी चिकन हम पतीले में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से सभी चीजों के साथ मिक्स कर देंगे। चिकन अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भुनने देंगे। तो 5 मिनट इसे भूनते हुए हो चुका है। इसे हम फिर से अच्छी तरह से चला लेंगे। अब इसमें 2 चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे। आप लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। 2 छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। आप अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब अदरक और लहसुन को भी चिकन में मिक्स कर देंगे और इसे हम
फिर से 5 मिनट के लिए ढक देंगे भुनने के लिए। गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो 5 मिनट और इसे भूनते हुए हो चुका है। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। अब नमक और हल्दी को भी चिकन में मिक्स कर देंगे। तो नमक और हल्दी भी मिक्स हो चुकी है। अब इसे हम 5 मिनट के लिए फिर से ढकेंगे और भुनने देंगे। तो 5 मिनट और इसे भूनते हुए हो चुका है। अभी इसे हम एक बार और ढकेंगे। अभी इसमें पानी है, तो एक बार और ढकने के बाद ये देखिए पानी इसका अच्छी तरह से सूख चुका है। चिकन हमारे भून चुके हैं। अब इसमें हम चावल डालेंगे। तो यहाँ पर मैं 400 ग्राम बासमती चावल ली हूँ। आप कोई भी चावल ले सकते हैं जो भी आपके पास हो। तो इसे मैं 2 से 3 पानी धो ली थी अच्छी तरह से। चावल डालने के बाद अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आप अपने अनुसार डालें, जितने भी पानी में चावल अच्छी तरह से पक जाए। तो अभी पानी कम है, इसमें थोड़ा सा पानी मैं और डालूंगी। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच नमक और डालेंगे। तो नमक ध्यान से डालें क्योंकि चिकन को भूनते वक्त भी हम नमक डाले थे। तो नमक को भी चिकन में मिक्स कर देंगे। और इसे हम ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हम 8 से 10 मिनट तक पकने देंगे। उसके बाद इसे हम चेक करेंगे। तो 8 से 10 मिनट इसे पकते हुए हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छी तरह से चला देंगे। और अब हम गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर 5 मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे। उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म चिकन पुलाव बनकर तैयार है। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और यह बहुत ही टेस्टी बनता है। इस विधि से आप एक बार चिकन पुलाव जरूर बनाएं, आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करें। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू सो मच। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।